आपके फोन में चाहे जो प्रॉब्लम हो सारी प्रॉब्लम सॉल्व करके देंगे। ये फोन ऑन नहीं हो रहा है। फोन को टेस्ट करने पर पता चलता है रैम की प्रॉब्लम है, लेकिन रैम को रिवॉल्व करने के लिए सीपीयू भी रिवॉल्व करना पड़ता है। अब सीपीयू और रैम को निकालकर उसे क्लीन करते हैं और उसका रिवॉल्विंग प्रोसेस शुरू करते हैं। पहले हम सीपीयू को रिवॉल्व करते हैं और उसके बाद रैम को भी रिवॉल्व कर देते हैं। रिवॉल्विंग के बाद इंस्टॉलेशन का प्रोसेस शुरू होता है। दोनों आईसी मदरबोर्ड पर इंस्टॉल करते हैं। बोर्ड काफी हीट है, इसलिए फैन से कूल करते हैं और बोर्ड को फोन में फिट करते हैं। फोन ऑन हो